तरह घायल हुए लोगों के लिए योग सबसे बड़ा मरहम है। हरिओम, नमस्कार। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कराटे के बारे में। कराटे से लोग कितने परेशान हो जाते हैं। आपके सामने जो सो रहा है वो भी, कपल भी, बच्चे भी, बड़े भी, बूढ़े भी कराटे आते क्यों हैं? कराटे या तो आपका वेट ज्यादा होता है तब आते हैं, या नशिका में कोई स्वेलिंग होती है तब कराटे आते हैं, नशिका की झिल्ली सूज जाती है तब कराटे आते हैं, या हाइपरटेंशन वालों को भी कराटे आते हैं। उससे हमें कैसे निजात पाना है, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे योग और आसना करना है और कैसे कौन सा दवाइयाँ लेना है जिससे आपके कराटे आना बंद हो जाएंगे। तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन जरूर दबाइए। सबसे पहले हम आज दवाइयों के बारे में बात करते हैं। क्या करना है? सबसे पहले जब हम रात में सोएं तो गुनगुने दूध से आधा चम्मच हल्दी मिलाना है और सोने के आधा घंटे पहले उस गुनगुने दूध को पी लेना है। सेकेंड, रात में सोने से पहले 1 गिलास पानी में 1 चम्मच शहद डालेंगे। पानी आपका गुनगुना हो, उस पानी को सोने के आधा घंटा पहले ले लेना है, जिससे आपके धीरे धीरे देखेंगे कि कराटे आना बंद हो जाएगा। अब हम आसना करके बताएंगे आपके कौन सी आसना करने हैं जिससे आपको धीरे धीरे जो नशिका में स्वेलिंग होती है या जो झिल्ली आपकी नशिका की सूजी होती है वो कैसे संकुचित हो जाएगी और आपको कराटे आना बंद हो जाएगी। सबसे पहले हम लेटेंगे पद्मासना में। मत्स्यासना हमें लगाना है, तो पद्मासना लगाएंगे। धीरे धीरे हाथों के सपोर्ट से हम लेटेंगे। यहाँ पे जो हमारा चेस्ट है इसको पूरा उठाएंगे। इस बात को उठाएंगे जो नासिका की कंठ है, यहाँ पे जो खिंचाव आएगा उसको फील करेंगे, उसको महसूस करेंगे। धीरे से हाथों के सपोर्ट से गर्दन को निकालेंगे, पैरों को खोल देंगे। सेकेंड है हमारा सर्वांग आसना। धीरे से पैरों को 30 डिग्री, 45, 60, 90 धीरे से कम बैक। हम करेंगे सिंहासना। सिंहासना करने के लिए पहले हम घुटने पे आएंगे। पैरों में इतना डिस्टेंस जितना हाथों में डिस्टेंस होगा, हथेलियों को पीछे की तरफ रखेंगे, टंग निकालेंगे, टंग बाहर निकालेंगे, फिर दहाड़ लगाएंगे। जैसे सिंह दहाड़ता है वैसे कर से हम आवाज निकालेंगे। ऐसे करके हमें 3 से 4 टाइम्स आवाज निकालनी है। धीरे से कम बैक करेंगे। आप इन आसनों को और जो हमने दवाइयां बताई, जो दूध की क्रिया बताई, जो शहद की क्रिया बताई, उसको प्रयोग करेंगे तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके कराटे आना बंद हो जाएंगे। आप हमारे वीडियो को शेयर कीजिए, वॉचिंग कीजिए, लाइक कीजिए। हरिओम, धन्यवाद।